सो गाइज यह बेड आपकी जान बचा सकता है। दरअसल ये है एंटी अर्थक्वेक बेड। जब भी भूकंप आता है तो वाइब्रेशन इस बेड के एक्सेलेरोमीटर सेंसर द्वारा पकड़ लिया जाता है और सोया हुआ व्यक्ति इस बेड के अंदर घुस जाएगा। इस बेड के अंदर वो सारी चीजें मौजूद हैं जो आपकी जान बचाने के लिए काफी है, जैसे कि खाना, पानी, मेडिकल सप्लाई और फायर फाइटिंग रखने की भी जगह है। और मलबे से निकाले जाने तक वो व्यक्ति आराम से अपने बेड के अंदर ही कैद रहकर टीवी भी देख सकता है। ऐसे ही दिलचस्प वीडियो के लिए हमें फॉलो सब्सक्राइब जरूर करें।